नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल मेडिसिन इंक्वायरी में। दोस्तों आज बात करेंगे हम लेबो का टैबलेट के बारे में, जानते हैं इसका बेनिफिट और इस टैबलेट को किन बीमारियों में कैसे प्रयोग में लाते हैं डॉक्टर, और क्या इसका खाने का तरीका होता है। दोस्तों इसकी मैन्युफैक्चरिंग, इसका शॉर्ट पूरी जानकारी दोस्तों इस वीडियो में देंगे, तो दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। जो दोस्तों इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। दोस्तों सबसे पहले हम इसके कंपनी का बारे में बता देते हैं। दोस्तों इसको जो मैन्युफैक्चरिंग और मार्केटिंग जो करती है लेबोरेट फार्मास्यूटिकल लिमिटेड, और इस टैबलेट का जो फार्मूला है वो है, पहले नंबर पर गोफिनेज जो है 50 मिलीग्राम है, और दूसरा ब्रोमैक्सिन हाइड्रोक्लोराइड 4 मिलीग्राम है, क्लोरोफेनामाइल मेल्ट है वो 4 मिलीग्राम है, फिनाइलपेप्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड वो 5 मिलीग्राम है, और पैरासीटामोल है 325 मिलीग्राम है। दोस्तों इस टैबलेट का खाने की सलाह तब दी जाती है जैसे कि आपको सूखी खांसी वगैरह हो रही हो, बदलते मौसम के कारण जो सूखी खांसी होती है उन मामलों में इस टैबलेट के खाने की सलाह देते हैं। आपको एलर्जी कफ, जैसे कई लोगों को किसी चीज़ की एलर्जी होती है उसके कारण होने वाले, जैसे हमने कुछ खा पी लिया ठंडा गर्म जिसके कारण हम सबको खांसी वगैरह शुरू हो जाती है, इन मामलों में भी देते हैं। और आपको खांसी के साथ होने वाली सिर दर्द वगैरह, बदन दर्द वगैरह, बॉडी एक वगैरह, तब भी उसके साथ में भी इस टैबलेट का प्रयोग देते हैं। खांसी के साथ में दोनों चीज़ें होती हैं तो उसमें वो पैरासीटामोल भी है वो देते हैं, और साथ में एंटी एलर्जिक एक हिसाब से टैबलेट है। और इस टैबलेट का जो डोज होती है वो दिन में 3 बार होती है, 2 बार भी होती है। अडल्ट जो डोज है वो दिन में 2 बार या 3 बार होती है। पर इस टैबलेट को खाने से पहले आप अपने डॉक्टर से जरूर सलाह लें, उसके बाद ही इस टैबलेट का प्रयोग करें। MRP की बात करें तो ये टैबलेट बहुत ही सस्ती होती है और नॉर्मल प्राइस में है। इसके MRP 26 रुपए की 10 टैबलेट होती है।